हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल ऑल इन वन में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज एक लोकल ब्रांड का 32 इंच का देखिए एलईडी टीवी आया हुआ है। तो इसको दोस्तों मैं आज इस वीडियो में रिपेयर करके मैं दिखाऊंगा। तो देखिए दोस्तों, इसमें कारण दे के आपको दिखाता हूं। पहले देखिए कारण दे दिए हूँ और देखिए यहाँ पे रेड लाइट जो है नहीं जल रहा है, ये डेड कंडीशन में है। तो इसको कैसे रिपेयर करना है मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले इसका मॉडल दिखा देता हूं और फिर टीवी को ओपन करके खोल करके मैं आपको दिखाऊंगा इसको रिपेयर करके। तो इसका मॉडल नंबर देख लीजिए, 32FSN है इसका मॉडल नंबर। तो देखिए मैं खोल लिया हूँ टीवी को। सिंगल कप का देखिए पैनल है। और इसमें देखिए यहाँ पे ऑडियो बोर्ड लगा हुआ है एक तो। ये दोस्तों इसमें ऑडियो बोर्ड है, ये ऑडियो बोर्ड शॉर्ट हो गया है। देखिए मैं कारण देके दिखाता हूँ फिर से। देखिए अभी मेरा लाइट जो है देखिए यहाँ पे जल रहा है, अभी ग्लो हो रहा है। और टीवी देखिए अभी ऑन भी हो रहा है। तो देखिए ये तार को मैं ऑडियो बोर्ड का जो 5 वोल्ट है वो 5 वोल्ट को मैं खोल दिया हूँ। तो मेरा टीवी जो है ऑन हो गया है। यहाँ पे देखिए बैक लाइट जल रहा है, आपको सामने से दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे पिक्चर भी अभी आ गया है और चल रहा है टीवी, लेकिन ऑडियो नहीं है अभी इसमें। तो चलिए ऑडियो बोर्ड में इसमें लगा के दिखाता हूँ। तो देखिए मेरे पास एक ये ऑडियो बोर्ड है, यहाँ पे देख सकते हो। देखिए तो इसका कनेक्शन करके मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। और देखिए यहाँ पे 5 वोल्ट प्लस और माइनस लगा दिया हूँ, लाल और काला। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऑडियो इन दे दूंगा। यहाँ पे राइट लेफ्ट ऑडियो इन है और बीच वाला ग्राउंड है। तो मैं सिर्फ एक ही से दोनों में, राइट लेफ्ट दोनों में दे दिया हूँ, एक ही कनेक्शन से। ऑडियो इन एक ही कनेक्शन से दे दिया हूँ। यहाँ पे देखिए 2 स्पीकर का कनेक्शन कर दिया हूँ, राइट लेफ्ट। दोनों कनेक्शन कर दिया हूँ। देखिए आपको अच्छा से दिखा देता हूँ। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल कीजिए और वीडियो को दोस्तों लाइक करना मत भूलिएगा, एक लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए मैं आपको कारण देके अभी दिखाता हूँ ऑडियो आता है या नहीं आता है। अभी यहाँ पे दोस्तों कनेक्शन को देख लीजिए अच्छी तरीके से। कनेक्शन आपको अच्छा से दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे अभी ऑडियो मेरा आ चुका है, टीवी हमारा